भाई यहाँ पे मेरी ऑडियंस मेरी पीछे पड़ी हुई है कि भाई तुझे क्या हुआ, तू वीडियो को नहीं डाल रहा, ये वो। और साला मेरे लोगों को ये लग रहा है कि भाई मैं मजे ले रहा हूँ। अगर मैं हफ्ता मजे वीडियो नहीं डाल रहा, मैं कहीं पे घूमने गया हूँ, ले रहा हूँ, मैं पार्टी कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, जिंदगी में एल लगे पड़े हैं, इसलिए वीडियो नहीं डाल रहा। उनको सेट कर रहा हूँ भाई, उनको सेट कर रहा हूँ, फिर आ जाऊँगा वापस। समझाओ यार भाई कोई इनको। साला हर टाइम इनके दिमाग में पार्टी चलती है, हर टाइम इनके दिमाग में घूमना चलता है। अरे भाई और भी टेंशनें हैं हमें, और भी चीज़ों के लिए बंदा गायब हो सकता है।